स्विफ्ट का इंजन ओपन कर रहे हैं हम लोग। ओवर हीटिंग हो गया है, बिना कूलेंट का गाड़ी चल गया है और इतना गाड़ी चला है कि चलाते चलाते पूरा जो है दम निकाल दिया है साहब इसका आप देख पाएंगे। स्विफ्ट कार है 2020 मॉडल। दिखाइए, निकालिए। इंजन ऑयल में आप देखेंगे पूरा पानी घुस गया है, कलर आप देख लीजिए पूरा। इंजन में इसका कूलेंट चला गया है पूरा। इसका हम लोग इंजन ओवरऑल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा वीडियो जो है दिखाएंगे हम लोग। तो वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल, और वीडियो में आगे आप देखते जाइएगा क्या क्या इसमें करते हैं।